For more Bollywood gossip, hit the bell icon and never miss a video from Filmy Mantra. What do you mean, young days? You're still doing the audience and how? You look so handsome on the cover. What do you feel? Looking at the cover, what are your thoughts? Who's this guy? You've been in the industry for quite a long time now. And your son is in the industry as well. And people usually say that star kids have an easy ride in Bollywood. If you had to give your take on this, what would it be? It's so simple. His last film released almost 3 years back. He's still waiting for his next film to release. So it's a tough life, you know, and there's nothing called nepotism over here. Alright. You know? You have to work hard. Yeah. Do you think the industry is a fair place based on looking at the situation? It is one of the best industries. It's a beautiful place. It's a big family, a lovely family. And what, according to you, is the best part about the film industry? And if you could change one thing, what would that be? The best part about the film industry is it accepts and welcomes everyone with an open arm, okay? And open our hands. And the worst part is that everything depends on a Friday. Right. Yeah? So looking at the cover, you've given an interview. When you look at the cover, what's the first thought that comes to your mind when you look at this side of the cover? This side is very good. And what is your relation with Kangana Ranaut currently? What is it like? It's all legal. I'm fighting a legal battle with her. Okay. And supposedly if Kangana Ranaut walks into this room, what would you tell her? I'll tell her that. Namaste, Queen. Hame maaf kar do. Alright, the floor is open to the media to ask questions. Kindly raise your hands and you all will be given a chance. Yes? Nari sir, any specific reason for Aditya sir to be a part of the launch? Because he's given the major interview about the subject that we're talking about. If you see the issue, you'll find there's more coverage of Aditya rather than anybody else. True that. Yeah. Yes? आपको क्या लगता है कवर पेज पे करना और ऋतिक की पिक्चर है आप इसमें आप इसको अनवील कर रहे हैं आपने ये चीज क्यों डिसाइड की कि आपको करना चाहिए ऑर्डर है बॉस का और उसके अलावा जो व्हाई डिड ही गिव द इंटरव्यू नो व्हाई एम आई व्हाई इज ही अनवीलिंग द ओके बिकॉज़ दैट सेड द मेजर स्टोरी people to know and for the audience and the public to know what is the real fact and how one single person can ruin so many families at one time just to promote a movie
or promote herself. And it's high time we have to stand for the truth. कहाँ किसने छुपी शादी? मैं अकेला ही आदमी था जो बात कर रहा था, बाकी सब छुप थे, सब छुप रहे थे, मैं ही बात कर रहा था. मैंने तो लीगल केस भी किया है, डिफेमेशन केस किया है कंगना के ऊपर और उनकी बहन रंगोली के ऊपर. तो कंगना ने जो आप पे बहुत सारे एलिगेशन जो लगाए हैं उन्होंने कंटिन्यूअसली, उसकी सच्चाई हम जानना चाहेंगे, आप उसके बारे में क्या कहते हैं, उसमें से कितना? नहीं, वो तो बहुत बहुत लंबी स्टोरी है, 15 साल पुरानी स्टोरी है. अब उसको यहाँ बोलना भी ठीक नहीं रहेगा और केस भी सब जूडिस है, इससे ज़्यादा बोल नहीं सकते इसके बारे में. बट कंगना ने बहुत पहले, जैसे कि आपने कहा कि बहुत पहले 15 साल पहले की बात है, तो अभी ये मुद्दा उठाने की क्या जरूरत थी कंगना? वो तो कंगना ही बता सकती है. आप क्या सोचते हैं? मैं तो सोचता हूँ कि ये सिमरन, वो सिमरन की वजह से कि देखिए, अगर अगर ऐसा ही करने से फिल्म चलती तो फिर फिल्म में सब्जेक्ट की ज़रूरत क्या होती, स्टार्स की ज़रूरत क्या होती, म्यूजिक की ज़रूरत क्या होती. फिल्म ऐसे नहीं चलती, फिल्म फिल्म की वजह से चलती है. तो आपका कहने का मतलब है उन्होंने ऋतिक को भी सॉफ्ट टारगेट बनाया ये अपने पिक्चर को प्रमोट करने के लिए? सबको, पूरी इंडस्ट्री को, ऋतिक को, मेरे को, अवार्ड्स को, वुमेन्स कमीशन को, किसको छोड़ा ये बताइए आप? प्रोड्यूसर्स को, डायरेक्टर्स को, करण जौहर को, नेपोटिज्म को. उसको तो नेपोटिज्म की बात करने का हक ही नहीं है. मैं तो ये पूछता हूँ कि उसने अपनी लाइफ में कोई भी एक ऑडिशन दिया हो गैंगस्टर से पहले, तो वो बता दे पब्लिक को, हम उसकी बात को यकीन करेंगे. आपको लगता है कि उन्होंने जो भी अब तक स्टेटमेंट्स दिए हैं कई लोगों के खिलाफ, तो अब जो है फिल्म इंडस्ट्री में कई लोगों ने थोड़ा साइडलाइन करके चलते हैं और कई लोगों के नहीं, कई किसी ने कुछ नहीं किया, जो भी किया है उसने अपने आप किया है. और सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, मुझे बहुत अफसोस है कि उसने ये किया. इस इंडस्ट्री में सर्वे के हिसाब से लोग रोज 8,000 लड़कियां और लड़के एक्टर बनने के लिए बॉम्बे में आते हैं, उनमें से एक बनता है. ठीक है, साल में कितने होते हैं 8,000 अगर रोज हो तो, सर्वे के मुताबिक, मुझे पक्की नॉलेज नहीं है. इतना अच्छा सब कुछ होने के बावजूद उसने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी, मुझे इस चीज़ का बहुत बहुत अफसोस है. बिकॉज जब वो स्ट्रगल कर रही थी, जब वो नई नई आई थी, मैंने उस चीज़ को अपनी आंखों से देखा है, तो उस चीज़ को उसने एक ही झटके में, उसने एक ही मोमेंट में उसने ख़त्म कर दिया. बहुत बहुत दुख की बात है. क्या इस बारे में आप again when now today yes not today but off late not off late it just started it's not yet it never died down it's always there and people can't all the in the whole world they can't just keep on talking about Kangana Ranaut they have better things to do but now whenever it comes up and the whole story comes up you understand so is there something more to it that we do not know there's no nothing more to it only she knows what's more to it नहीं अभी केस हमने अभी फाइल किया है अभी केस फाइल किया है नेक्स्ट डेट 21 दिसंबर को है मेरी वाइफ और मैंने कंगना रनौत और रंगोली के ऊपर केस फाइल किया है क्योंकि उसने मेरे बच्चों के खिलाफ मेरे परिवार के खिलाफ बहुत सी चीज़ें हैं जो झूठ है वो बोली है नाउ द ओनस इज ऑन हर ठीक है ओनस उन पे है कि जो उन्होंने बोला है उस दो इंटरव्यू में मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ किसके इंटरव्यू में उन दो इंटरव्यूज़ में उसने जो कहा है उसको वो सच है उसको साबित करना अब ओनस उन पे है दारोमदार उन पर है आई लॉस्ट 5 kgs नो इट्स नॉट अ जोक यू नो आई टेल यू वन इंसिडेंट जिस दिन एक इनका इंटरव्यू आया था उसके नेक्स्ट डे मेरे घर के सामने नाना नानी पार्क है वर्सोवा में 7 बंगलोज में मैं और मेरे दोस्त का बेटा रिक्की हम दोनों यहाँ वहाँ वॉक करने गए थे और वहाँ 5-6 26-27 साल के लड़के जो यू नो दे वर डूइंग देयर वर्कआउट्स एंड वो अपना मार्शल आर्ट्स कर रहे थे ये कर रहे थे तो जैसे हमने उनको क्रॉस किया वो हमको देख कर कुछ
यू नो आपस में बात करने लगे. तो मैंने फर्स्ट राउंड लिया तो उन्होंने बात किया, सेकंड राउंड लिया तब भी उन्होंने हमको देखकर कुछ जैसे कि वो देखो वो जा रहा है या देखो वो जा देते हैं. चलिए जिसने कंगना रनौत को क्या किया था, हाउस अरेस्ट करके रखा हुआ था, जो भी आपस में बात कर रहे हो बहुत बुरा लगता है. थर्ड राउंड में मैंने रुक कर उनसे पूछा आप लोग क्या बात कर रहे, बोला नहीं नहीं हम तो कोई बात नहीं कर रहे. अगर मैं चुप रहता तो ज़िंदगी भर मुझे ऐसे ही सर झुका कर ज़िंदगी भर चलना पड़ता, जो वो मैं नहीं चाहता हूँ. क्या इस दुनिया में किसी को हेल्प करना गलत बात है? वो नेशनल टीवी पर आके कहती है कि मैं दुनिया इस देश की लड़कियों को कहती हूँ कि कभी यहाँ मत आना, यहाँ पर हैवान है और यहाँ पर शैतान है. तो बाकी की हीरोइंस यहाँ के अपने आप ही हीरोइंस बन गई. यही एक लड़की है जिसने स्ट्रगल किया. क्या स्ट्रगल किया बताओ, क्या स्ट्रगल किया? कोई नहीं. देखो दूसरों के ऊपर उंगली उठाने से पहले अपने गिरेबान में झांक के देखना चाहिए कि तुम्हारा पास्ट क्या है, तुम क्या हो, तुमने क्या क्या किया है. यू नो वो डायलॉग है राजकुमार साहब का, जो शीशे के घरों में रहते हैं वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं मारते हैं. सुना है आपने? ओके हाय. One question, you mentioned earlier that there were two journalists who kept citing Kangana Ranaut in the interviews that she gave, and obviously we do know which journalists you're talking about. Do you think the media played a very big role in, you know, citing Kangana totally because she was a feminist card and all, and until Arnav's interview with Hrithik Roshan came about, everybody was thinking, yes, she's the right doer and all. See, of that. You can't blame... The media plays a role. No, see, you can't... blame the media. If you know, you give media some matter, some stuff which is, you know, sensational, they're always going to play it, you know. And today, especially today, you know, I've seen when, you know, the best thing was, you know, a scoop in Stardust magazine, and that was the biggest thing, you know, scoop of the month. That was the only thing, kya Aditya Pancholi ka aur XYZ ka affair hai and whatever. Okay, aaj kal to itna media ho gaya, media ke beech mein itna competition hai, everyone wants to be first. So it's not media's fault. It is the person who is giving media the wrong information, that person's fault. अच्छा आदित्य, इसके अलावा के अलावा आपको recently आपने एक और FIR दर्ज की थी जिसमें कि आपको extortion के लिए कोई हाँ मुझे कुछ messages आए थे, उसका इससे कोई लेना देना नहीं है. कुछ messages थे कि 25 लाख दो वरना जान से मार देंगे, तो मैंने वर्सोवा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट की. No, Suraj got nothing to do with him. What? Why would this affect Suraj's career? That has nothing got to do with this. Suraj is out of it. In fact, he went off the Twitter because of this. You know, and see, you can't drag family and children into it. You know, it's not fair. Aditya, are you talking to Hrithik since you're both on the opposite side of the country? Talking to Hrithik? No, I haven't met him. Yeah. I hardly know him. I know him, you know, very, you know. You never spoke to him? No, no. No, he didn't bother him. No. But there is which many actors have casting, jo film industry mein casting couch compromises, sexual harassment ko lekar baat kari hai. Aapko kya lagta hai film industry mein kitne had tak exist karte hain? Dekho, film industry kya har industry mein exist karti hai. Theek hai? It depends on the person, you know. Jab se duniya bani hai, वो बोलते ना फॉरबिडन एप्पल, एप्पल नहीं खाना चाहिए था मगर एप्पल खा लिया, अब क्या करें. ठीक है, हर फील्ड में, आप किसी भी इंडस्ट्री में, जस्ट बिकॉज हमारी फिल्म इंडस्ट्री हमेशा लाइमलाइट में रहती है और लोगों को इसके बारे में सुनने में पढ़ने में बहुत रुचि रहती है, इसलिए लोग इसके बारे में ज़्यादा बात करते हैं. आप कोई भी इंडस्ट्री ले लीजिए, मैं किसी इंडस्ट्री का नाम नहीं लेता हूँ, हर इंडस्ट्री में ये है. बट इट डिपेंड्स, यू नो, ऑन द गर्ल और ऑन द गाय. समटाइम्स द गर्ल ऑल्सो अप्रोचेज द गाय. No, it's not always the guy who approaches the girl. It's mutual. And it is never there ke ha tumko ye karna padega to ye hoga. Humne to maine to 33 years mein aisa nahi dekha. Na aisa kabhi kiya hai aur na mere sath kabhi aisa hua. It's the facts. The facts are here. The facts no one has known before are all here, okay? And the world should know, you know?
तुमको इस इंडस्ट्री ने इतना दिया है, तुमको तो यू शुड बी थैंकफुल टू गॉड एंड यू नो बी नाइस टू पीपल एंड ट्राई टू हेल्प पीपल इंस्टेड ऑफ रनिंग यू नो सीनियर्स एंड प्रोड्यूसर्स एंड डायरेक्टर्स एंड द फिल्म फ्रेटर्निटी यू नो व्हाट हु आर यू हु आर यू यू आर नोबडी यू आर ओके एक्टर इससे अच्छे एक्टर इसमें आते हैं इंडियन आइडल देखा है आपने सारेगामापा वो होता है ना उसमें वो छोटा भगवान है ना इज ऑल्सो वेरी गुड एक्टर सो एक्टर अच्छा होने का यह मतलब थोड़ी है कि आप दुनिया की बैंड बजा दोगे इट्स नॉट डन एनी मोर क्वेश्चंस थैंक यू टेक एनीथिंग अवे फ्रॉम हर सी लाइक आई सेड फ्राइडे इज अ वेरी इंपॉर्टेंट डे इन एवरी एक्टर और एनी फिल्म मेकर्स और द फिल्म इंडस्ट्रीज लाइफ इफ हर मणिकर्णिका इज अ blockbuster she'll be back again but I hope that she doesn't do repeat the same thing again yeah, I wish her all the best always all right thank you so much ladies and gentlemen before we end the unveiling we have two Jio Digital winners here Nasir Ahmed and Rasool Mohammed can you all please come here yes they'd like to take pictures yourself yeah yeah sure where yeah आगे आ जाए जगह कम देखो वाले ग्रुप में